Yes, good morning to all. Okay, am I audible clearly, everybody? Yes. Okay. Now, yes, Devansi asked one question. Sir, I want to ask that it is compulsory to remove A and B arbitrary constant while deriving PD. Yes, Devansi. It is compulsory because the method is already name eliminating arbitrary constant. So you have to remove all the arbitrary constants from the given relation. That is the method. Okay, Devansi? Yes, sir. Okay. So we start our session. Is there any problem? Anybody? Everything is fine? Yes, sir. Okay. Yeah. Okay, so tell me what we discussed in last lecture. The sounds clear, sir. Partial differential equation. Yes, we have started our unit number 3. It is the partial differential equation, and in that you can see on your screen we discussed some fundamental concepts regarding the partial differential equation. First, we discussed the how you can define your partial differential equation. Then we discussed the notation for the PDE. Okay, then order and degree of the PDE. Then the linear, how you can say that it is linear and non-linear partial differential equation. Then we go for the formation of partial differential equations, and there are two types of formation in partial differential equation. First one is the by eliminating arbitrary constant from the given relation, and second one is by eliminating arbitrary functions from the given relation. We already discussed some examples for that, so you can see. Yes, you can see. First example is about the simply differentiation. Okay. There is A and B, so you have to remove arbitrary function, arbitrary constant A and B. In second example, we discuss about the arbitrary function, second method. And in third, there is a particular method to derive the partial differential equation of f of u v is equal to 0. Okay, so we already done 3 examples for that, and then we go for the derive partial differential equation by eliminating arbitrary constant. In that, we have discussed 2 to 3 examples. Yes, 2 examples for that. Okay. Now, have you tried for this example? Anybody? Yes, sir. Okay. Yes, sir. What is your answer? P equals to q square minus qy upon x. Sorry? P equal to? Q square minus qy divided by 2x. Sorry, x. X, yes, you are perfectly correct. Okay, your answer is correct. So how we can derive it? So everybody, sabhi ka wahi answer aa raha hai ya different aa raha hai? A different aa raha hai. Yes. Second order mein chale gaye this? Ya teen order nahi hai yahan pe. Teen order kahan pe? A and B hai na, arbitrary constant. Sir, whole square ko kholenge to a square alag constant ho jayega, a alag constant ho jayega na. नहीं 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 नंबर ऑफ आर्बिटरी कांस्टेंट से लेना देना है उसके पावर से नहीं है. ओके, क्लियर नेस? यस, है ना. तो यहाँ पे फर्स्ट करते हैं. चलो इस तरीके से आपका आंसर मिलेगा. डिफरेंशिएटिंग इक्वेशन 1 पार्शियली विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड वाई respectively. Okay, so what we get here, 2 del z upon del x is equal to 2, yahan pe aapko milega ax plus y into a. Okay, so from this I can write here p equal to ax plus y into a, or you can also say that ax plus y equal to p by a. Yes or no? Yes. Yes. And second one, with respect to y, what we get here? Again, 2 del z by del y equal to, yahan pe ho jayega 2 ax plus y into 1. Okay. So here we have q equal to ax plus y.
सो दिस इज योर इक्वेशन नंबर थ्री. अब इक्वेशन टू एंड थ्री से हम कैसे यहाँ पे हमारा पीडी लेके आएंगे? इज देयर एनी क्लियर फंडामेंटल? एक्स प्लस वाई. यस, ए एक्स प्लस वाई को सब्जेक्ट बनाएंगे तो यहाँ पे देखो, इफ यू गो विद द एक्स प्लस वाई देन योर फॉर्म विल बी दिस टाइप, पी बाई ए इज इक्वल टू क्यू. बट इन दिस रिलेशन यू हैव ए आर्बिट्री कॉन्स्टेंट इज दैट. ओके, सो यू कैन नॉट से दैट दिस इज योर रिक्वायर्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन. क्लियर एवरीबडी? यस सर. ओके सर, थ्री में से एक को सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते? यस कर सकते हैं. वेरी गुड. सो यहाँ पे देखो, फ्रॉम टू एंड थ्री यहाँ पे देखना, मैं थ्री को यूज कर रहा हूँ पहले, एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू क्यू. अब यहाँ पे मुझे ax प्लस वाई है, उसकी जगह पे p बाई ए, लेकिन उसकी जगह पे मैं a को सब्जेक्ट बनाऊ तो क्या होगा? क्या होगा, p बाई क्यू हो जाएगा कि नहीं? यस सर. है ना, फ्रॉम थ्री, एवरीबडी गॉट इट? तो यहाँ पे वही हम a की जगह पे रिप्लेस कर देते हैं. देयरफॉर p बाई क्यू x प्लस वाई इज इक्वल टू क्यू. नाउ यू कैन सॉल्व दिस. So px plus qy is equal to q square. Now is there any a and b in this form? No sir. No. So which is required partial differential equation? Yes or no, everybody? Clear? Yes. Yes sir. This is not a required. Okay. So keep in your mind. लेकिन इस तरीके से आप ax plus y की जगह पे q रख के 2 को यहाँ पे concentrate करेंगे तो a is equal to p by q होगा. Now a is equal to p by q substitute in equation 3, so you will get your partial differential equation. Okay. Done. So next. Okay. Next. ये तो हमने कर ही दिया था, है ना? Derive partial differential equation. This one x square plus y square plus z minus a square is equal to a square. So is there any doubt, any question in by eliminating arbitrary constant method? Anybody? No sir. Okay, thank you. So now we go for the examples of formation by eliminating arbitrary functions. Okay, so यहाँ पे first हमको दिया है derive partial differential equation. यहाँ पे अगर ये नहीं दिया होता तो भी चलेगा कि नहीं? Yes sir. No? क्योंकि यहाँ पे f diy, ओके, सो फ्रॉम रिलेशन z इज इक्वल टू f ऑफ y बाय x. सो फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, जो करते थे वही, यहाँ पे जो दिया है उसी को हम यहाँ पे लिखेंगे. ओके, सो हियर z इज इक्वल टू f ऑफ y बाय x. ओके, सो दैट इज द इक्वेशन नंबर वन. चलो इसको यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन कर दिया. अब हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं, डिफरेंशिएट इक्वेशन वन partially with respect to x and y respectively. Okay, so यहाँ पे क्या हो जाएगा, with respect to x करते हैं, so del z by del x is equal to what we get here, f dash y by x and y by x. Yes, minus y by x square हो जाएगा. So यहाँ पे what we get, माइनस वाई बाय एक्स स्क्वायर. सो यहाँ पे आप इसको p के फॉर्म में लिखेंगे, सो p इज इक्वल टू एफ डैस वाई बाय एक्स इंटू माइनस वाई बाय एक्स स्क्वायर हो जाएगा. बट मैंने आपको एक शॉर्टकट बताया था कि जब सिंगल आर्बिट्री फंक्शन है तो उसके डैश को सब्जेक्ट बना लो. ओके, सो एफ डैस वाई बाय एक्स क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनस एक्स स्क्वायर p अपॉन वाई, दैट इज इक्वेशन नंबर टू. क्लियर एवरीबडी? Yes. And second thing, second del z by del y, that is my q. So q is equal to क्या हो जाएगा, f dash y by x into 1 upon x. Okay, क्योंकि y का 1 हो जाएगा and 1 upon x constant है उसके लिए. So if you transfer this into the f dash y by x is equal to something, then you will get f dash y by x is equal to q into x. Okay, that is equation number 3. Now we can do directly compare 2 and 3. Hai na? So from equation 2 and 3, what we get, minus x square p upon y is equal to qx,
अब यहाँ पे मैंने दोनों को सेम बता दिया है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा कि नहीं? माइनस एक्स पी बाय वाई इज इक्वल टू क्यू, एंड इसको आप ओपन करेंगे तो आपको मिलेगा क्यू वाई प्लस एक्स पी इज इक्वल टू जीरो, विच इज रिक्वायर्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन. सो इज देयर एनी डाउट, एनी क्वेश्चन इन दिस एग्जाम्पल? एनीबडी यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन? Anybody, any question? जब सिंगल है तब यहाँ पे आप इसे कर सकते हो, है ना, एक ही में ट्रांसफर कर दो f डैश में, then you can get your answer. Okay? Any question, student? No, no sir. Okay. Then we go for second example. You can see here there are two arbitrary functions. Okay? So two arbitrary function है, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले तो कि ट्राई करेंगे कि हमारे दो ही डेल जेड बाय डेल एक्स एंड डेल जेड बाय डेल वाई से आंसर आ जाए तो. ओके, अगर नहीं आता है देन यू गो फॉर द सेकंड ऑर्डर. ओके, क्योंकि यहाँ पे टू आर्बिटरी फंक्शन है इसीलिए. ओके, तो यहाँ पे हियर जेड इज इक्वल टू एक्स एफ ऑफ वाई प्लस वाई जी ऑफ एक्स, दैट इज इक्वेशन नंबर वन. नाउ अगेन डिफरेंशिएट इक्वेशन वन पार्शियली विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड वाई रिस्पेक्टिवली. ओके, तो यहाँ पे हम कर, तो क्या होगा देखो, डेल जेड बाई डेल एक्स दैट मीन्स पी, पी इज इक्वल टू क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे, एक्स का वन हो जाएगा यहाँ पे एफ ऑफ वाई प्लस यहाँ पे वाई एज इट इज, g का हो जाएगा g डैश x. ओके, सो दैट इज योर इक्वेशन नंबर टू. एंड सेकंड q के लिए करेंगे, सो डेल z बाय डेल y इज इक्वल टू q इज इक्वल टू आपको यहाँ पे मिलेगा x इंटू एफ डैश y प्लस y का वन हो जाएगा g ऑफ x. सो यू कैन ऑब्जर्व इक्वेशन नंबर टू एंड थ्री. सो इज देयर एनी आउटकम्स फॉर फ्रॉम इक्वेशन वन टू एंड थ्री? No. No. किसी को भी हम गायब करने के लिए जाएंगे, एलिमिनेट करने के लिए जाएंगे, तो दूसरा ऑटोमेटिकली वहां पे आ जाएगा. एवरीबॉडी अंडरस्टैंड? यस यस सर. नाउ वी कैन गो फॉर दिस सेकंड ऑर्डर. तो यहाँ पे देखो, डिफरेंशिएट इक्वेशन टू एंड थ्री, दोनों का कॉमन स्टेटमेंट लिख रहा हूँ, इक्वेशन टू एंड थ्री पार्शियली with respect to x and y respectively. Okay, so क्या हो जाएगा देखो, respectively करेंगे तो first का second का मैं कर रहा हूँ, so del square z by del x square is equal to, अब इसको तो क्या बोलते थे, r है, r is equal to क्या होगा, with respect to x ही कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये तो zero हो गया. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, y उसके लिए g डबल डैश हो जाएगा. वेरी गुड. ओके, चलो इसको मैं बोल देता हूँ फोर. सेकंड करते हैं उसी का, टू का ही विथ रिस्पेक्ट टू y. ओके, तो क्या हो जाएगा देखो, तो f डैश y हो जाएगा प्लस y का वन हो जाएगा एंड g डैश x हो जाएगा. यस और नो? यस सर. यस. एंड थर्ड उसी के, उसी में अगर हम फाइंड करेंगे थर्ड, तो y का डेल z बाय डेल y का विथ रिस्पेक्ट टू x करेंगे तो यही का यही मिलेगा. यू कैन वेरीफाई इजिली, बट इफ यू डिफरेंशिएट अगेन विथ रिस्पेक्ट टू y, सो यू गेट डेल स्क्वायर z अपॉन डेल y स्क्वायर इक्वल टू आपको मिलेगा x इंटू एफ डबल डैश y, एंड उसके बाद g ऑफ x का जीरो. दिस इज योर सिक्स. ओके, अब यहाँ पे देखो इक्वेशन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, उसी में से अब आपको काम करना पड़ेगा, इसके आगे हम नहीं जा सकते क्योंकि वी हैव द टू आर्बिटरी फंक्शन, सो वी कैन गो विद द सेकंड ऑर्डर ओनली. तो अब इसमें से कुछ कंक्लूजन निकालो. चलो क्या करेंगे देखो, ये डबल डैश वाला, तो डबल डैश वाला तो कुछ काम का ही नहीं है, दैट मीन्स फोर एंड सिक्स नॉट वर्क. यस और नो?
यस सर। अब बाकी बचा 1, 2, 3 and 5। ओके तो 5 में f डैश से g डैश है, तो कैन वी यूज इक्वेशन 2 and 3 in 5? यस सर। है ना? ओके यहाँ पे देखो, यूजिंग इक्वेशन 2 and 3, इक्वेशन 5 टेक्स द फॉर्म, तो यहाँ पे देखो डेल स्क्वायर जेड बाय डेल एक्स डेल वाई, दैट मीन्स कैन वी राइट इज एस, है ना? यस सर। ओके अब f डैश की वैल्यू क्या होगी, तो फ्रॉम 3, ओके 3 से आप देखो क्या होगी f डैश y की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे q माइनस g ऑफ x, देखना q माइनस g ऑफ x डिवाइड बाय x प्लस g डैश x की 2 में से मिलेगा, दैट मीन्स p माइनस f ऑफ y डिवाइड बाय y। अब इसको थोड़ा अच्छी तरीके से थोड़ा हम सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे देखो एक्स वाई एस, मैंने एक्स वाई एलसीएम ले लिया और लेफ्ट हैंड साइड मूव कर दिया, तो यहाँ पे क्यू वाई माइनस वाई जी ऑफ एक्स प्लस पी एक्स माइनस एक्स एफ ऑफ वाई हो जाएगा, और राइट हैंड साइड को थोड़ा रीअरेंज करूँगा, सो पी एक्स प्लस क्यू वाई माइनस एक्स एफ ऑफ वाई plus y g of x. Now, is there any relation without f and g? Yes. Why? Because p of x plus q of y, this is nothing but our equation number 1. You can observe given relation. X f plus y g. Yes or no? Yes. Everybody? Yes. So, this is your minus z. So, which is required partial differential equation. So, is there any doubt, any question in this example, anybody? Any question, beta? Any doubt? No, sir. No, sir. Yes, yes. Viraj, your voice is also breaking. Sir, कितने order का derivative करना है वैसा पूछ रहा है। हाँ, means you have the two arbitrary function, then you go with the second order. Okay, if you have only one arbitrary function, then you have to go with the first order only. Okay? Yeah. Okay. Now, any other doubt? Anybody? Okay, now we go for the next example. So, next example, you can see here. Sir, so, yes. Bolo, yes. Sir, that equation mein aana chahiye? Kya? Sorry? Sir, why mein? Sir, upar sir, answer mein sir, z bhi equation mein aaya na? Haan, aaya na. The bad sir. y में नहीं होना चाहिए, y में ऐसा क्यों, y में ये तो पार्शियल है ना, ऐसा नहीं, ये तो पार्शियल है ना, तो सभी वेरिएबल आ सकते हैं ना, उसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है? नहीं सर, वो बता रहा कि x और y में आना चाहिए ना, z नहीं आ सकता ना, ऐसे वो आ सकता है ऐसा पूछ रहा है। आ सकता है, it is there, okay, क्योंकि आप अगर देखेंगे तो differential equation में इतने सारे वेरिएबल हो सकते हैं, एक्स वाई जेड पी क्यू आर एस टी, है ना, जैसे आपका ऑर्डर फिक्स होगा उस हिसाब से आपका ये रिलेशन डिफाइन होगा, क्लियर? यस। ओके ऐसा नहीं है, जैसे हम वहां पे क्या करते थे, डीवाई बाई डी एक्स था, तो डीवाई बाई डी एक्स के साथ यहाँ पे वाई हो सकता है, यहाँ पे एक्स हो सकता है, लेकिन वहां पे जेड नहीं था, क्योंकि वी आर डीलिंग विद वन इंडिपेंडेंट एंड वन डिपेंडेंट, यहाँ पे तो हम मोर देन वन डील कर ही रहे ना, डन, सो दैट यस, सो यू कैन राइट डाउन जेड ऑल्सो, सो यहाँ पे जेड भी आएगा, आर एस टी भी आ सकता है, पी क्यू भी आ सकता है, ओके यहाँ पे कोई ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन रिस्ट्रिक्शन एक ही है कि इफ यू हैव टू आर्बिट्ररी फंक्शन देन यू गो विद द सेकंड ऑर्डर ओनली, ओके डन।
अब ये इक्वेशन नंबर वन इसको बोल देता हूँ. अगेन डिफरेंशिएट इक्वेशन वन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड क्या हो जाएगा टी आएगा ना इसमें है ना, क्योंकि यहाँ पे वाई नहीं है. ओके यहाँ पे पार्शियल आएगा पार्शियली विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एंड टी रिस्पेक्टिवली. ओके सो यहाँ पे हो जाएगा फर्स्ट डेल जेड बाई डेल एक्स इज इक्वल टू यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करना है तो प्रोडक्ट टूल अप्लाई होगा. तो एक्स का मैं एक्स रहने देता हूँ पहले एफ डैश एक्स प्लस टी प्लस एक्स का वन सो एफ ऑफ एक्स प्लस टी एज इट इज प्लस जी का हो जाएगा जी डैश एक्स प्लस टी. सो दिस इज योर रिलेशन नंबर टू एंड डेल जेड बाई डेल टी. ओके सो डेल जेड बाई डेल टी करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे x उसका है यस f डैश x प्लस टी आएगा प्लस g डैश x प्लस टी आएगा. नाउ कैन वी डिड्यूस एनीथिंग फ्रॉम इक्वेशन 1 2 एंड 3 यस हाँ क्या मिलेगा बताओ q इज इक्वल टू 2 और 3 को माइनस करें. हाँ चलो यहाँ पे आपने बोला ऐसे आप मुझे कोई एक लिखवाएगा क्या मिल रहा है यस एनीबॉडी स्लोली हाँ स्लोली क्या मिलेगा डेल जेड बाय डेल एक्स इज इक्वल टू एफ एक्स प्लस टी प्लस डेल जेड बाय डेल टी ऐसा मिलेगा ना. यस बट इट इज नॉट एलिमिनेशन फॉर्म है ना, यहाँ पे एफ को एलिमिनेट नहीं किया है तो इट इज नॉट अ रिक्वायर्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन. Understand? एक और बार करना पड़ेगा. Yes. Okay. So you have to go for the second order because there is no any outcomes or no any arrangement for the partial differential equation. So we have to go for the second order. So next, everybody understand? Yes, sir. Yes. Differentiate equation 2 and 3 partially. With respect to x and t, respectively, क्या हो जाएगा देखो डेल स्क्वायर जेड अपॉन डेल एक्स स्क्वायर व्हाट वी गेट. सो यहाँ पे अगेन प्रोडक्ट टू लगेगा सो x का वन कर रहा हूँ एफ डैश एक्स प्लस टी आएगा प्लस x f डबल डैश x प्लस टी यहाँ पे f का f डैश x प्लस टी एंड यहाँ पे g डैश का हो जाएगा g डबल डैश x प्लस टी एंड इफ यू मर्ज टू दिस थिंग्स देन यू हैव टू f डैश x प्लस टी प्लस x f डबल डैश x प्लस टी प्लस g डबल डैश x प्लस टी. यस और नो दिस इज योर रिलेशन नंबर फोर. ओके अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम डेल स्क्वायर जेड बाय डेल एक्स डेल टी फाइंड करेंगे. ओके विद रिस्पेक्ट टू टी करते हैं इसी का. सो यहाँ पे आपको मिलेगा एक्स एफ डबल डैश एक्स प्लस टी प्लस एफ डैश एक्स प्लस टी प्लस यहाँ पे जी का डबल डैश दैट मीन जी डबल डैश एक्स प्लस टी. ओके नाउ अब 1 2 3 4 5 में से भी आप देख सकते हो कहीं ना कहीं कुछ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कुछ. नो सर नो है ना. देन यू हैव टू गो फॉर द सिक्स्थ डेल स्क्वायर जेड अपॉन डेल टी स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एक्स एज इट इज रहेगा एफ डबल डैश एक्स प्लस टी प्लस जी डबल डैश एक्स प्लस टी. ओके सो दिस इज योर इक्वेशन नंबर सिक्स. अब क्या कर सकते हैं चलो एनी सजेशन. चलो किसको कंसंट्रेट करके किसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे जल्दी बताना थोड़ा टाइम मत लो सर. सर सिक्स को फोर फाइव माइनस सिक्स करेंगे तो क्या मिलेगा सर टू और थ्री से रिलेशन से फिर हम यूज कर सकते हैं ना ऑरेंज में लिखा है ना सर. 2 एंड 3 को नहीं यूज कर सकते क्योंकि अगर 2 एंड 3 को यूज करने गए तो वापस एफ एंड जी आएगा
है ना। ओके यहाँ पे देखो एक पॉसिबिलिटी आपने बताया वो भी हो सकता है, लेकिन पहले उसके लिए वर्कआउट करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे मुझे एक सिंपल जो मैं यूज करता हूँ वही यूज कर रहा हूँ। क्या यूज कर रहा हूँ देखो, इक्वेशन 4 जो है एंड इक्वेशन 5 है उसमें कोई एक टर्म कॉमन है, बहुत सारी टर्म कॉमन है, लेकिन उसमें से ये देखो ये पूरा अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो एक्स एफ डैश प्लस जी डबल डैश, एक्स एफ डबल डैश प्लस जी डबल डैश, एक्स एफ डबल डैश प्लस जी डबल डैश, तो वो तो मेरा डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर है ना। यस सर। तो दोनों में पहले तो वो सब्स्टिट्यूट कर सकता हूँ, यस और नो? यस। ओके अब दूसरी बात कि अगर आपने ऑब्जर्व किया हो तो हम जैसे फर्स्ट के लिए करते थे ऐसे यहाँ पर कर सकते हैं, एफ डैश यहाँ पर भी है यहाँ पर भी, तो 4 एंड 5 में से एफ डैश को सब्जेक्ट बना दे तो चलेगा कि नहीं? Then we can compare easily. Yes. Got it, everybody? दूसरे भी मेथड होगी, I don't say that कि दूसरे मेथड नहीं होगी, लेकिन मुझे अभी फिलहाल ये दिख रहा है तो we can do that. Okay. अगर आपको दूसरी तरीके से आपको कोई relation मिल जाता है then it is also correct. अगर आपका perfect है तो okay. लेकिन यहाँ पे मैं from 4 and 5 use कर रहा हूँ, from equation 4 and 5 क्या हो जाएगा देखो, एफ डैश एक्स प्लस टी इज इक्वल टू डेल स्क्वायर जेड बाई डेल एक्स स्क्वायर माइनस, ये तो पूरा मेरा डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर है, तो यहाँ पे 1/2 आएगा, यहाँ पर भी 1/2 डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर, इज इट करेक्ट एवरीबडी? यस सर। एक बार कराओ ना फिर से। यहाँ पे देखो एफ डैश एक्स प्लस टी को मैं सब्जेक्ट बना हुआ, तो एफ डैश एक्स प्लस टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये तो पहले 1/2 आ जाएगा, सो 1/2 डेल स्क्वायर जेड बाई डेल एक्स स्क्वायर तो था ही वहाँ पे, सो 1/2 डेल स्क्वायर जेड बाई डेल एक्स स्क्वायर मैंने कर दिया। अब ये जो पूरा टर्म है एक्स एफ डबल डैश प्लस जी डबल डैश वो तो हमारा डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर है, ये सुन लो, लेकिन ये 2 वाला भी वहाँ पे भी होगा, तो यहाँ पर भी 1/2 आएगा, सो वहाँ जाएगा तो -1/2 हो जाएगा, सो -1/2 डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर। नाउ इज इट ओके? ओके। एंड फिफ्थ में से देखो, फिफ्थ में से क्या हो जाएगा, एफ डबल डैश एक्स प्लस टी, यहाँ पे एक्स आता है कि नहीं वो देखना, एक्स इज देयर, यस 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 वहाँ पे भी, ओके यस, सो नहीं वो तो हो गया, तो एक्स तो चला गया है ना, हाँ सॉरी, ये सेकंड टर्म को हमको कंसंट्रेट करना है, तो यहाँ पे एफ डैश एक्स प्लस टी इज इक्वल टू डेल स्क्वायर जेड बाय डेल एक्स डेल टी माइनस, ये तो पूरा जो है एक्स डबल डैश प्लस जी डबल डैश को तो हमने क्या बोला है, डेल स्क्वायर जेड बाय डेल स्क्वायर, ओके, तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन 6। Done everybody up to here? Any problem? Yes. No. Okay, यहाँ पे double star बोल देता हूँ। अब मुझे क्या बाकी बचा सिर्फ? Star and double star को yes and double star को compare करना है ना? तो from star and double star यहाँ पे 1/2 del square z by del x square minus 1/2 del square z upon del t square, okay? इज इक्वल टू मिलेगा आपको डेल स्क्वायर जेड अपॉन डेल एक्स डेल टी माइनस डेल स्क्वायर जेड अपॉन डेल टी स्क्वायर। तब इसमें से रिलेशन क्या मिला सीधा, अगर आप देखेंगे तो डेल स्क्वायर जेड बाई डेल एक्स स्क्वायर एक ही बार है, डेल स्क्वायर जेड बाई डेल एक्स डेल टी एक ही बार है, लेकिन डेल स्क्वायर जेड बाई डेल टी स्क्वायर टू टाइम्स है ना, तो यहाँ पे जो माइनस 1/2 है वो मैं वहाँ पे मूव कर सकता हूँ, कोई भी किसी को भी आप इधर उधर कर सकते हैं, सो डेल स्क्वायर 1/2 डेल स्क्वायर जेड बाय डेल एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू डेल स्क्वायर जेड बाय डेल एक्स डेल टी माइनस, यहाँ पे माइनस 1/2 आ जाएगा तो प्लस 1/2 हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे माइनस 1 प्लस 1/2 तो कितना हो जाएगा, माइनस 1/2 डेल स्क्वायर जेड बाय डेल टी स्क्वायर हो जाएगा, यस और नो? यस सर। व्हिच इज रिक्वायर्ड partial differential equation, so everybody understand? Yes. Okay, ये थोड़ा lengthy था लेकिन you can do. Okay, इसमें कुछ है नहीं इतना ज्यादा, थोड़ा आपको ध्यान रखना है कि कैसे derive करना है।
चलो तो अभी हम नेक्स्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट पे देखो, हियर एक्स वाई जेड इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस वाई प्लस जेड, से इट इज इक्वेशन नंबर वन। नाउ डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू वन, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स वाई एंड जेड। ओके, डिफरेंशिएट इक्वेशन वन पार्शियली विथ रिस्पेक्ट टू x एंड y, ओके, z के विद रिस्पेक्ट इक्वल नहीं लेंगे अभी, x एंड y, सॉरी y रिस्पेक्टिवली। तो यहाँ पे एक चीज का आपको ध्यान रखना है, कौन सी चीज, हमने बोला था कि z इज इक्वल टू f ऑफ x y इन होल यूनिट, तो यहाँ पे उसी का आपको ध्यान रखना है, अगर वो भूल गए तो एग्जांपल पूरा रॉन्ग हो जाएगा। तो एक्स वाई जेड का विद रिस्पेक्ट टू x करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, yz plus xy del z by del x. Yes or no everybody? Yes. And f dash x plus y plus z. और उसके बाद में अगर ये नहीं किया आपने x का 1 and z का del z by del x, तो भी आपका पूरा wrong हो जाएगा। Clear? अब हम जो use करते हैं वही use करेंगे यहाँ पे, f डैश वाले को सब्जेक्ट बना देते हैं, तो f डैश x प्लस y प्लस z, क्योंकि एक ही है तो हम वो यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कर दिया f डैश x प्लस y प्लस z इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, yz प्लस xy del z by del x डिवाइड बाय 1 प्लस del z by del x। ओके, इसको बोल दिया मैंने रिलेशन नंबर 2, इक्वेशन नंबर 2। कर सकते हैं कि नहीं एवरीबॉडी? यस सर। एंड सिमिलरली फॉर वाई, तो वाई के लिए करेंगे तो क्या आएगा आपका, एक्स जेड प्लस यहाँ पे एक्स वाई डेल जेड बाय डेल वाई इज इक्वल टू एफ डैश एक्स प्लस वाई प्लस जेड एंड हियर यू हैव वन प्लस डेल जेड अपॉन डेल वाई। सो यहाँ पर भी मैं एफ डैश को सब्जेक्ट बना देता हूँ ताकि हमारा काम थोड़ा ईजी हो जाए। सो एफ डैश एक्स प्लस वाई प्लस जेड इज इक्वल टू मुझे मिलेगा xz plus xy del z by del y divided by 1 plus del z by del y. Yes or no everybody? Yeah. Yes. So it is equation number 3. अब मुझे क्या करना बाकी बचा, equation 2 and 3 को सीधा compare करना, so from equation 2 and 3, okay, देखते हैं क्या होता है, क्या होगा देखो, yz प्लस एक्स वाई, अब इसको मैं p बोलूं तो चलेगा? यस सर। एंड वन प्लस p, तो थोड़ा हमारा इजी हो जाएगा लिखने के लिए, इसीलिए यहाँ पे एक्स जेड प्लस यहाँ पे एक्स वाई क्यूब डिवाइड बाय यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस क्यूब। अब हमको बाकी क्या बचा, एलसीएम लेना बाकी बचा ना, उसको क्रॉस करो, yes. इसको क्रॉस करो, है ना, जो भी आएगा दैट इज अवर रिक्वायर्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। तो यहाँ पे उसको सॉल्व करके लिखते हैं, तो वाई जेड प्लस एक्स वाई पी प्लस वाई जेड क्यू प्लस एक्स वाई पी क्यू इक्वल टू एक्स जेड प्लस एक्स वाई क्यू प्लस एक्स जेड पी प्लस एक्स वाई पी क्यू। तो यू कैन रिमूव दिस टू बिकॉज इट इज बोथ साइड, तो यहाँ पे एक्स वाई पी क्यू एक्स वाई पी क्यू हमारा कैंसल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, पहले हम जेड वाले को कलेक्ट करते, तो यहाँ पे वाई माइनस एक्स इंटू जेड हो गया, ये सुनो, और यहाँ पे पी वाले को कलेक्ट करते हैं, तो पी अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो एक्स जेड पी है, यहाँ पे एक्स वाई पी, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक्स पी है ना, जेड माइनस वाई जेड पी भी है, नहीं सॉरी ले लिया ना दोनों साइड पे मैंने, तो यहाँ पे एक्स पी मैंने कॉमन ले लिया दोनों में से, क्योंकि एक्स इज कॉमन है ना, और p भी कॉमन है तो दोनों बाहर रख दिया। अब यहाँ पे z पॉजिटिव मैंने रखा है और ये y को वापस शिफ्ट कर दिया तो माइनस वाई कर दिया। सिमिलरली डू फॉर द q, सो यहाँ पे वाई जेड क्यू एंड यहाँ पे एक्स वाई क्यू, सो y इज कॉमन एंड यू कैन राइट डाउन, सॉरी x माइनस हो जाएगा, x माइनस z इंटू क्यू, सो this is your required partial differential equation. Yes or no?
Yes, sir. Which is required partial differential equation. Is there any doubt, any question in this example? Anybody, please discuss with me if you have any query. No, sir. Thank you. Okay, now next. Next is very easy because इसका तो form ही सीधा पता चल जाएगा कि हमको क्या करना है. So if you see or if you observe the given statement, then your given form is this form. F of u v is equal to 0. So f of u v is equal to 0 है, तो हमारे पास एक ही है option. P equals Q Q. Yes, very R. Yes, वो last lecture में हमने जो किया था वही. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 1 minute. यहाँ पे क्या था देखो. Yes. क्या फॉर्म था मैं आपको बता देता हूँ. यस, इसी मेथड से आपको करना पड़ेगा, है ना. पी पी प्लस क्यू क्यू इक्वल टू आर. ओके, सो यहाँ पे वही मेथड हम अप्लाई करेंगे. तो यू कैन सी, हाँ, लेट, सो सॉल्यूशन, लेट यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई, एंड वी इज इक्वल टू आपको मिलेगा एक्स वाई जेड. ओके, अब जैसे ही आप u एंड v फिक्स करते हो, तो यू हैव टू फाइंड सिक्स टर्म. कौन कौन सी सिक्स टर्म? डेल u बाय डेल x, डेल u बाय डेल y, है ना. वो u के लिए 3 डेरिवेटिव, v के लिए 3. तो यहाँ पे देखते हैं, डेल u बाय डेल x क्या हो जाएगा, माइनस y. डेल u बाय डेल y क्या हो जाएगा, माइनस x. डेल u बाय डेल z क्या हो जाएगा, यहाँ पे 2z. ओके, अब यहाँ पे देखो, हम यहाँ पे वो यूज नहीं कर सकते z इज इक्वल टू f ऑफ एक्स वाई, क्योंकि उससे भी एक्सटेंशन फॉर्म आया. कौन सा? u इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ एक्स वाई जेड. अंडरस्टैंड एवरीबडी? है ना. तो ऐसा नहीं सर, आपने तो बोला था कि z इज इक्वल टू f ऑफ एक्स वाई. वो किसके लिए था? जब एक्स वाई एंड जेड तीन अगर आपके मीन्स एग्जाम्पल में या फिर आपके डिस्कशन में, तब यू कैन यूज दिस कॉन्सेप्ट. बट हियर नाउ वी आर एक्सटेंडिंग अवर कॉन्सेप्ट टू यू एंड वी, सो यू कैन नॉट यूज दिस टर्म. ओके, सो यहाँ पे इसको यूज नहीं करना है, कीप इन योर माइंड. सो डेल वी बाय डेल एक्स हो जाएगा आपका 1/z, डेल वी बाय डेल वाई हो जाएगा आपका 0, एंड डेल वी बाय डेल जेड आपका हो जाएगा माइनस एक्स अपॉन जेड स्क्वायर. ओके, सो दिस इज योर 6 partial differentiation. Now you have to write here one statement. What is that? Consider the partial differential equation P capital P small p plus capital Q small q is equal to R for the form f of u v is equal to 0. ओके, ये फॉर्म के लिए यही होता है, ऐसा हमने यहाँ पे लिख दिया. कंसिडर द पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पी पी प्लस पी पी इक्वल टू आर फॉर द फॉर्म f of u v is equal to 0. इसको इक्वेशन 1 बोल देंगे. ओके, अब मुझे क्या फाइंड करना है? पी क्यू एंड आर. सो वेयर कैपिटल पी क्या हो जाएगा, डेल यू वी अपॉन, मैंने बोला था आपको यहाँ पे पी एक्स, यस, सो x ऑलरेडी वहाँ पे है, तो वाई जेड यहाँ पे लेना है. तो उसका आपका जैकोबियन हो जाएगा डेल u बाय डेल y, डेल u बाय डेल z, डेल v बाय डेल y, डेल v बाय डेल z. अब इसमें आपको सिर्फ सब्स्टिट्यूट करना बाकी बचा है. क्या क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे? डेल u बाय डेल y, दैट मीन्स माइनस x, यहाँ पे डेल u बाय डेल z, दैट मीन्स 2z, यहाँ पे डेल वी बाय डेल वाई 0 है, जीरो डेल जेड माइनस एक्स अपॉन जेड स्क्वायर है. अब इसको ओपन करेंगे तो माइनस माइनस प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन जेड स्क्वायर माइनस 0. तो ये तो हमारा p हो गया. सिमिलरली वी कैन फाइंड q. सो व्हाट इज अवर q एज पर द फॉर्मूला? सो यू वी डिवाइड बाय डेल जेड एक्स, जेड एक्स करना है. इफ यू गो विद एक्स जेड, देन योर आंसर विल डिफर बाय माइनस साइन. ऑलरेडी डिस्कस विद यू. सो डेल यू बाय डेल जेड, डेल यू बाय डेल एक्स, डेल वी बाय डेल जेड, एंड डेल वी बाय डेल एक्स. नाउ सब्स्टिट्यूट ऑल दिस वैल्यू. सो यहाँ पे आप देखेंगे, सो डेल यू बाय डेल जेड वाला तो यही का यही पूरा कॉलम लेना है, सेम ही है. सो 2z यहाँ पे माइनस एक्स अपॉन जेड स्क्वायर. अब डेल यू बाय डेल एक्स क्या था? माइनस वाई.
एंड डेल पी बाई डेल एक्स वन अपॉन जेड आपने सब्सटीट्यूट कर दिया तो यहाँ पे टू बचेगा क्योंकि जेड जेड कैंसिल हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और एक अलग से माइनस आएगा सो माइनस एक्स वाई अपॉन जेड स्क्वायर मिलेगा सो इज इट क्लियर एवरीबडी यस सर लास्ट आर आर मीन्स क्या होगा डेल यू वी अपॉन डेल एक्स वाई ओके सो यहाँ पे आपका डिटर्मिनेंट हो जाएगा डेल यू बाई डेल एक्स डेल यू बाई डेल वाई डेल वी बाई डेल एक्स डेल वी बाई डेल वाई ओके ये आपका डिटर्मिनेंट हो जाएगा और यहाँ पे आपको मिलेगा इसी का आपको सेकंड कॉलम यहाँ पे फर्स्ट लिखना है सो माइनस वाई वन बाई जेड प्लस वन बाई जेड एंड इसी का फर्स्ट ओके सो यहाँ पे माइनस एक्स था एंड यहाँ पे जीरो ओके यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो जीरो माइनस माइनस प्लस एक्स बाई जेड ओके तो यहाँ पे एक्स बाई जेड आपका आंसर आ गया अब ये तीनों की वैल्यू किस में सब्स्टिट्यूट कर देंगे हम इक्वेशन वन में एवरीबडी अंडरस्टैंड Substituting values of P, Q and R in equation 1, we get PP, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक बार PP plus QQ equal to R था हमारा सो पी मीन्स मेरे पास क्या है एक्स स्क्वायर अपॉन जेड स्क्वायर सो एक्स स्क्वायर अपॉन जेड स्क्वायर पी प्लस क्यू है मेरे पास टू माइनस एक्स वाई अपॉन जेड स्क्वायर क्यू इज इक्वल टू आर मेरे पास है एक्स वाई जेड अगर आप इससे भी एक स्टेप आगे करना चाहते हो तो क्या हो जाएगा यहाँ पे जेड स्क्वायर अगर आप लेते हो सो एक्स स्क्वायर पी प्लस टू जेड स्क्वायर माइनस एक्स वाई q इक्वल टू एक जेड कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे एक्स जेड हो जाएगा विच इज रिक्वायर्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन क्लियर एवरीबडी यस यस सर इज देयर एनी डाउट एनी क्वेश्चन इन दिस एग्जांपल नो सर नो ओके सो ये आपको मैं होमवर्क में दे रहा हूँ और अभी मैं शेयर करूँगा तब सॉल्व करके ही दे दूंगा लेकिन ट्राई फॉर दिस एग्जांपल ओके लास्ट एग्जांपल डिराइव अ पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन फ्रॉम रिलेशन एफ ऑफ एक्स वाई प्लस जेड स्क्वायर एक्स प्लस वाई प्लस जेड इज इक्वल टू जीरो ओके सो ट्राई फॉर दिस एंड दिस इज योर लास्ट एग्जाम्पल फॉर टूडेज सेशन इन नेक्स्ट क्लास वी विल गो फॉर दिस मैथड इट इज नोन एज द लैग्रैन्जेज इक्वेशन और जो अभी किया वही का वही PP plus QP equal to R जैसे equation को हम solve करेंगे और उसका जो solution है वो हमारा जो अभी हम discuss कर रहे थे वही आएगा F of UV is equal to zero form में आएगा so we will discuss this method in next class so is there any doubt any question in today's class anybody no sir okay so if you have no doubt no question then good day